अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, KNN न्यूज़ लाइव के साथ मैं हूं कायनात मलिक। आपको अहम खबर से आगाह करते चले। पाकिस्तान एटमी तवानाई कमीशन ने ILF के नाम से वेंटिलेटर मुतारफ करवा दिया। वेंटिलेटर की तैयारी और इस्तेमाल के बाद बाकायदा मंजूरी दे दी। वेंटिलेटर मशीन की जनाह अस्पताल लाहौर में भी जांच की गई। तिबी माहिरीन और इंजीनियर्स ने वेंटिलेटर को कामयाब करार दिया। आपको बताते चले, पाकिस्तान एटमी तवानाई कमीशन ने ILF के नाम से वेंटिलेटर मुतारफ करवा दिया है। वेंटिलेटर की तैयारी और इस्तेमाल के बाद बाकायदा मंजूरी दे दी गई है। वेंटिलेटर मशीन की जनाह अस्पताल लाहौर में भी जांच की गई। तिबी माहिरीन और इंजीनियर्स ने वेंटिलेटर को कामयाब करार दिया। मजीद अपडेट के लिए देखते रहें KNN न्यूज़ लाइव, हर खबर तहकीक के साथ।